बंगाल के लोग ऐसी आवाज क्यों निकालते हैं? इस साउंड को उलुलू या उलू ध्वनि कहा जाता है और ऐसा मानते हैं कि ये साउंड पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट करता है ओम की तरह और हमारे सराउंडिंग से नेगेटिव एनर्जीज को हटाता है। उलू ध्वनि बंगाली औरतें सभी शुभ कामों में निकालती हैं, भले ही शादी हो, गृह प्रवेश हो या फिर बच्चे का जन्म। उलू ध्वनि आपको हर शुभ काम में मिल जाएगी। बंगाली कल्चर में इससे भगवान की प्रेजेंस को डिनोट किया जाता है। कमाल की बात यह है कि उलू ध्वनि सिर्फ बंगाल में ही नहीं बल्कि अफ्रीका और मिडिल ईस्ट के कुछ रीजन्स में भी निकाली जाती है। अब आप कॉमेंट करके बताओ कि आपके यहाँ पर ऐसे कौन से यूनिक ट्रेडिशंस हैं